जब यह भिखारी आईफोन लेने के लिए आईफोन शॉप पर पहुंचता है तब वहां के सभी कस्टमर इसे देखकर हैरान हो जाते हैं और सोचते हैं कि क्या सही में यह भिखारी आईफोन लेगा। फिर यह भिखारी बोलता है कि मुझे 1 नहीं 5 आईफोन चाहिए। यह बात सुनकर वहां खड़े स्टाफ को लगता है कि शायद यह भिखारी पागल है। फिर स्टाफ बोलता है कि मैं तो तुम्हें आईफोन दे दूंगा, लेकिन क्या इसे खरीदने के लिए तुम्हारे पास इतने पैसे हैं? यह सुनकर भिखारी अपने झोले को खोलकर उसको दिखाने लगता है, लेकिन झोले में जो चीज उसे दिखा उसे तो देखकर आपके भी होश उड़ जाएंगे। लेकिन उससे पहले माँ से प्यार करने वाले लोग वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और कमेंट में आई लव मॉम जरूर लिखेंगे। फिर यह भिखारी अपने झोले को जमीन पर रखकर उसमें से पैसे को निकालने लगता है और जब ये स्टाफ पैसों को गिनते हैं तो पैसे पूरे थे। फिर ये लोग इसे आईफोन दे देते हैं, जिसे पाकर भिखारी बहुत खुश होता है। इसका फुल वीडियो लिंक डिस्क्रिप्शन में है।